زدني علما رب زدني علما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى في القرآن المجيد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ربي زدني علما امين رب العالمين. تمام تعریفیں، بزرگی، بڑائی، کبریائی اس رب غالب مولا کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنہار، مدبر، مشکل کشا، حاجت روا، جس کی ذات میں کوئی شکوہ نہیں، جس کی دانش میں کوئی شکایت نہیں، ور خطا سے لا ریب ہے. درود و سلام محبت وحی کتاب حکمت کے مالک، صاحب تاج والمعراج و براق صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام، اس پر کہ جس کی سنگ پاروں نے گواہی دی، سلام اس پر کہ جس کے چاند تاروں نے گواہی دی، درود اس پر کہ جس کی زندگی رحمت ہی رحمت ہے، درود اس پر کہ جس کا تذکرہ عین عبادت ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. بزرگو اور عزیز نوجوان ساتھیو اور پس پردہ سننے والی اسلام کی مغزِ سووتے ور خواتین، یہ اللہ کا بے پناہ فضل اور کرم احسان ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک لہو نے آج کے اس پرفتن دور میں خالصتاً کتاب اللہ و سنت رسول پر عمل کرنے والا بنایا، اور اللہ کا شکر احسان ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک لہو نے آج کے اس پرفتن دور میں بھی حق کو حق اور باطل کو باطل کہنے کی طاقت سے نوازا. اللہ کا شکر احسان ہے کہ اللہ وحدہ لا شریک لہو نے جون جون بگاڑ اس امت میں پیدا ہوتا رہا، اللہ نے اس بگاڑ کا تعاقب کرنے والا ہمیں بنایا. عزیزان محترم، جس طرح سے آپ تمام اس بات سے باخوبی واقف ہیں کہ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جمعہ کے خطبہ ایسے عنوان پر دیا جائے جس سے امت محمدیہ کو فائدہ ہو، اس لیے کہ جمعہ کا دن متبرک دن ہوتا ہے، ہر مسلمان کا ایمان جوش اور ٹھاٹے مارتا ہے. جو آدمی پانچ وقت کی نماز نہ پڑھتا ہو وہ بھی مسجد کے طرف رواں دواں ہو جاتا ہے، اور جو بھی اس کے مقدر میں اللہ نے باتیں لکھی وہ سنتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، سننا ہی کامیابی ہے یا عمل کرنا کامیابی ہے؟ پوری زندگی انسان سنتا رہے اسے کامیابی نہیں مل سکتی. سننے اور سنانے کا مقصد یہی ہے کہ جو کوتاہیاں اور عملی کوتاہیاں ہمارے درمیان میں ہوتی جا رہی ہے اس کو کیسے ختم کیا جائے اللہ اور اس کے رسول کے قوانین کے ذریعے سے. چنانچہ آؤ
आज के जुमे के खुतबे का उन्वान भी हमने कुछ इस तरह से रखा है कि उम्मत में बिगाड़ सुधार कैसे। अल्लाहु अकबर। बड़े अफसोस के साथ जिस वक्त हम ये उन्वान ले रहे थे और इस पर मवाद हम जमा कर रहे थे तो दिल की धड़कनें बढ़ रही थी और ये सोच में पड़ गया हमारा जहन और सोच में पड़ गया हमारा दिल कि इस उम्मत को ये बताना पड़ रहा है कि मियां तुम्हारे दरमियान में बिगाड़ है तो सुधार कैसे आ जाए, जबकि अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू ने इस उम्मत पर बड़ा भारी बोझ डाला, वो बोझ जो अंबिया के कंधों पर हुआ करता था, वो बोझ जिसको अंबियाओं ने कबूल करने से गुरेज किया था, वो बोझ जो अंबिया उठाते उठाते अपनी जिंदगियों को आखिरी दम तक लेकर के चले गए थे, वो बोझ इस उम्मत पर अल्लाह ने डाला है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज हमारा और आपका मामला यह हो गया है कि हम जो कुछ भी माशरे में बिगाड़ होता है, बुराई होती है, उस पर चैमवैया जरूर करेंगे, उस पर तबसरे जरूर करेंगे, लेकिन उसके खातिमे का कोई तरीक़ेकार हम इख्तियार नहीं करेंगे। अल्लाह वहदहु ला शरीका लहू ने इस उम्मत को आखिरी उम्मत बनाकर, खैर उम्मत बनाकर, जिम्मेदारियां देकर इस दुनिया में भेजा कि अब तुम सुधर के रहोगे, तुम कोई गलती नहीं करोगे, तुम्हारे अंदर कोई बिगाड़ पैदा नहीं होगा, तुम इत्मीनान की जिंदगी गुजारोगे। लेकिन माशरे में जहां कहीं भी कोई बिगाड़ पैदा होता है, कोई गलत काम पैदा होता है, कोई गलत अमल होता है, कोई गलत बात अगर आती है, तो ऐ खैर उम्मत तुम्हारी जिम्मेदारी है कि उन बुराइयों का ताखुत तुम करो, उन बुराइयों का मुकाबला तुम करो, इसलिए कि अल्लाह ने तुम्हें खैर उम्मत बनाया है। अल्लाह अकबर। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इसी उम्मत को बिठाकर समझाना पड़ रहा है कि मियां हम ये गलती कर रहे हैं, हमें सुधार लेना चाहिए, हम ये अमल गलत कर रहे हैं, हमें सुधार लेना चाहिए। होना तो ये चाहिए था कि कुछ जुज़्वी बातों पर इस उम्मत को नसीहत की जाती और बकिया बातों की जिम्मेदारी यह उम्मत खुद कबूल करती और माशरे में दंदनाते फिरती और बिगाड़ को और माशरे से बुराई को खत्म करने की जिम्मेदारी कबूल करती। लेकिन कहां है इस उम्मत के अंदर वह जज्बा, कहां है उम्मत के वो उलमा जो दावा करते हैं कि हमारा दामन पकड़ के चला जाए, कहां है उम्मत के वो रहनुमा जो कहते हैं कि हम तुम्हारी दादरसी के लिए काफी है, कहां है वो बोर्ड जो मुसलमानों के लिए नाम पर कायम किया गया था, आज कुछ नजर नहीं आता। उम्मत सर से लेके पांव तक गुनाहों में डूब चुकी है, उम्मत के अंदर बिगाड़ आ चुका है, समाजी बिगाड़ इसके अंदर, इस्लामी बिगाड़ इसके अंदर, अखलाकी बिगाड़ इसके अंदर, सोचो विचार का बिगाड़ इसके अंदर, हर किस्म की बुराइयों को ढोया हुआ, हर किस्म की बुराइयों को उठाया हुआ एक मुसलमान सरजमीन पर चल रहा है, एक मुसलमान सरजमीन पर जिंदगी गुजार रहा है। लेकिन कौन है जो इसका गिरेबान पकड़कर समझाए, कौन है जो इसका हाथ पकड़कर समझाए, कौन है जो इसके दिल के अंदर बात को बिठा दिया जाए। अब हमारे जैसे लोगों की आवाज को तो नक्कार खाने में तूती की आवाज बना दिया गया। हम तो चिल्लाते हैं तुम्हारे पीछे, दलाल रखते हैं तुम्हारे पास, कुरान की आयतें रखते हैं तुम्हारे पास, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि यह उम्मत नसीहत लेने से गुरेज कर रही है, नसीहत लेने से पीछे हट रही है। जो बुराई माशरे में आगे लपक कर उसे ले लिया, अच्छाई की बात इसके सामने रखी जाए, लेकिन ना बच्चा कबूल करता है ना बड़ा कबूल करता है। तभी तो बुराइयां हमारे दरमियान में उछल उछल कर आने लगी और ऐसी बुराइयां उनको हमने जन्म दे लिया जिससे उम्मत का शिराजा बिखर गया, जिससे उम्मत को शर्मिंदगी झेलनी पड़ी। मेरे नबी के अखलाक करीमाना पर लोग उंगुश नुमाई करने लगे, उंगलियां उठाने लगे, अल्लाह के भेजे हुए कलाम कुरान पर लोग जर्ब लगाने लगे और फिर मुसलमानों को वो निगाह से देखने लगे जो एक किसी पिछड़े हुए इंसान को भी नहीं देखा जाता। ये हालात क्यों हुए अजीजाने मोहतरम, ये हालात क्यों पैदा हुए अजीजाने मोहतरम, इसका जिम्मेदार आखिर कौन है अजीजाने मोहतरम? आओ जरा जायजा लेते हैं, उस बात से जायजा लेते हैं जबकि मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि
वसल्लम ने हुज्जतुल विदा के मौके पर आखिरी खुतबा दिया जबले रहमत पे खड़े होकर के, और तमाम की तमाम उम्मत को मुखातिब होकर के वह तमाम उसूल और जवाबित अल्लाह ने बता दिए। वह तमाम जवाबित और उसूल बता देने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जुमला बड़ा पुख्ता और मजबूत कहा। काश के वह जुमले पर मेरी और आपकी नजर होती, काश के वह जुमले को मैं अपनी जिंदगी में लाया होता, काश के इस उम्मत उस जुमले के ऊपर नजर रखी होती, काश के उस जुमले को अमल जमा इख्तियार में पहनाया अगर जाता, तो याद रखना आज उम्मत की यह हालत नहीं होती। ना वाराणसी में कभी मस्जिद को शहीद करने की बात होती, ना ज्ञानवापी मस्जिद पर कोई बात आती, ना तो ईदगाह को बंद करने की कभी बात होती, ना तो उलमाओं को जेल में जाने की बात होती, ना इस्लाम को खत्म करने की बात होती, ना इस मुल्क को हिंदू राष्ट्र बनाने की बात होती, ना तो मदरसों पर कोई आंच आती, ना हुफाज को जेल की सोहबतें बर्दाश्त करने की जरूरत पड़ती। यह सब क्यों हुआ जिदाने मोहतरम? मैंने और आपने बिगाड़ इस किस्म का पैदा कर दिया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी दुआएं सुनने से भी जो ना पीछे हट रहा। आज भी मौका है, याद रखो, इस मिंबर से हमने बरसों से आपको आगाह करते आए, बरसों से हमने समझाया आपको, देखो इस मुल्क के हालात हाथ से निकल रहे हैं, मुसलमानों जागो, मुसलमान मर्द जागो, मुसलमान औरतें जागो, पढ़े लिखे और अनपढ़ जागो, और जागना ही तुम्हारा मुकद्दर है। तुम अगर सो जाओगे तो हिंदुस्तान का मुकद्दर सो जाएगा, तुम अगर सो जाओगे तो हिंदुस्तान में खलबली मच जाएगी जिसका तुमको अंदाजा भी नहीं होगा। अगर तुम खामोश हो जाओगे, तुम नजरअंदाज कर दोगे, तुम मस्जिदों को खाली कर दोगे, तुम शादी खानों को भर दोगे, तुम शराब के अड्डों की जीनत बन जाओगे, तुम नाचने गाने के हवेलियों की जीनत अगर तुम बन जाओगे, तुम्हारी जमानों पर अगर झूठ आ जाएगा, तो फिर वह दिन दूर नहीं है कि यह मुल्क के अंदर जेनोसाइड भी होकर के रहेगा, नस्ल कशी होकर के रहेगी, तुम्हारी आंखों के सामने तुम्हें मारा जाएगा। आज क्या कम हो रहा है कि जहां कहीं भी कुछ हो रहा है, क्या वो कम हो रहा है? हरगिज नहीं। अजीजाने मोहतरम, आओ जरा सुन, देखते हैं मेरे आका के अल्फाज क्या थे, वो अल्फाज को क्या मैंने अपनी जिंदगी में लाया है। हरगिज नहीं लाया। अजीजाने मोहतरम, मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबे के अल्फाज में दो बातें बताई इस उम्मत के नाम, मर्दों औरतों के नाम बताई, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के पढ़ने वालों के नाम की। इन दो बातों को हमने अपने नफसानी ख्वाहिशात के पैरों तले इन अल्फाज को दबा करके रख दिया। आओ जरा देखते हैं मेरे आका ने क्या कहा। मेरे आका ने तमाम चीजों को बताने के बाद कहा, कहे लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान में दो चीजें छोड़ने जा रहा हूं। गौर करने की बात है जिदाने मोहतरम, इस खुतबे को अगर याद नहीं है तो बार बार निकाल के पढ़ते जाइए, सुनते जाइए इस खुतबे को, ताकि ईमान हमारा ताजा हो जाए। आज दुआने चाराने की किताबें मुसलमानों के दरमियान में आ गई, मरे हुए मुर्दों को जिंदा करके मुसलमानों के सामने पेश कर दिया गया, मरे हुए मुर्दों के कारनामों को बताया गया, मरे हुए मुर्दों के वाकयात को पेश किया गया। जब मुर्दों के वाकयात के कौम सुनना शुरू हुई, इसका दिल मुर्दा हो गया, इसका ईमान मुर्दा हो गया। आज जरूरत है मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन फरामीन पर नजर रखने की। मेरे आका ने कहा, ऐ लोगों, मैं तुम्हें दो चीजें, तुम्हारे दरमियान में दो चीजें छोड़े जा रहा हूं। जब तक के इसे मजबूती से पकड़ कर रखोगे तुम, कभी गुमराह नहीं होगे। अल्लाहु अकबर, बड़ी बुनियादी बात मेरे आका ने कही। और यह बात मेरे आका ने अपने दिल से नहीं कही, अपने सोच से भी नहीं कही, जबकि सूरह नजम इस बात की गवाही देता है कि हमारा नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्जी से कोई बात लोगों को नहीं बताते जब तक के हम इन पर इल्खा ना कर दे, वही ना कर दें। और मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबले रहमत से पैगाम दिल नशीं दिया उन लोगों के लिए जो उस वक्त मौजूद थे, उन लोगों के लिए भी जो कयामत तक पैदा होने वाले हैं, जो कलमे की बुनियाद पर मुसलमान कहलाए जाएंगे। अल्लाह के नबी ने कहा, दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक किताबुल्लाही,
दूसरे मेरी सुन्नत, और हमने दोनों का मजाक बना दिया, हमने दोनों को छोड़ दिया और किसी तीसरी चीज को लाकर हमने इस्लाम समझकर बता दिया, तो ये कौम के अंदर बिगाड़ पैदा हो गया। ये कौम के अंदर सबसे पहला बिगाड़ ये पैदा हुआ कि अल्लाह को मुश्किल कुशा मानना चाहिए था, अल्लाह को हाजत रवा मानना चाहिए था, अल्लाह को लहू मुल्कु समावाती वलर्ज मानना चाहिए था, अल्लाह को तमाम कायनातों का मालिक वाखा मानना चाहिए था, अल्लाह को गरीब नवाज मानना चाहिए था, अल्लाह को बंदा नवाज मानना चाहिए था, अल्लाह को शिफा देने वाला मानना चाहिए था, अल्लाह को औलाद देने वाला मानना चाहिए था। लेकिन हमारा ईमान मुशरिका ने मक्का के तरह हो गया और हमने अल्लाह को एक तो माना जरूर है लेकिन किसी मुर्दे के वसीले से माना है, अल्लाह को एक तो माना है किसी मरे हुए इंसान के वसीले से माना है। और जब हमने अल्लाह को डायरेक्ट नहीं मांगा और अल्लाह को डायरेक्ट नहीं माना तो अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू ने बिगाड़ पैदा कर दिया और इस मुल्क के रहने वाली एक कौम जो खड़े हुए बुत को पूछती है, तो एक कौम है जो अपने आप को मुस्लिम तो कहती है वो पड़े हुए बुत को पूछती है, जो खड़ा हुआ भी सुनता नहीं, जो लेटा हुआ भी वो भी नहीं सुनता। उम्मत के अंदर सबसे बड़ा बिगाड़ पैदा हुआ। मेरे आका ने यही कहा था, कलामुल्लाह कुरान मजीद सूरह फातिहा से लेकर वन्नास तक पढ़ना, अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू ने बनावटी खुदाओं के बारे में कैसी हज्जो की है, बनावटी खुदाओं को अल्लाह ने कैसे गिरा दिया है, बनावटी खुदाओं को पूजने वालों का अंजाम कैसे बताया है। अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू ने कलामुल्लाह कुरान मजीद के अंदर वाजे कर दिया और यह बिगाड़ इस उम्मत का सबसे बड़ी तबाही का जरिया बन गया। और आज लोग कहते हैं कि भाई हर जगह तबाही आती है, हैदराबाद में तबाही नहीं आती, इसीलिए कि हैदराबाद के चार कोनों पर चार बुजुर्ग मौजूद हैं, ये थामे हुए हैं अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह। इतना बड़ा जुर्म, इतना बड़ा बिगाड़ मुसलमानों के अंदर आ गया, पहला बिगाड़। दूसरा बिगाड़ इस उम्मत के अंदर आया, लोग जब तक नबी की बात पर यकीन करते थे, लोग जब तक नबी की बात पर यकीन करके अमल करते थे, लोग जब तक नबी को नबी का दर्जा देते थे, उस वक्त तक उन्होंने बदर में कोई कामयाबी हासिल की थी, ओहद में भी कामयाबी हासिल की थी, हुनैन में भी कामयाबी हासिल की थी, गर्ज के हर जगह वो कदम रखते और अल्लाह उन्हें कामयाबियों से सरफराज फरमा देता, जब तक के वो नबी को नबी मानते। आज हम हमारे अंदर जो बिगाड़ पैदा हुआ है वो बिगाड़ यह है कि हम नबी को मानते तो जरूर हैं, किसी इमाम के वसीले से मानते हैं कि हमारे इमाम ने यह कहा है, हमारे आलिम ने यह कहा है, हमारे मुफ्ती ने यह कहा है, नबी की बात होगी सही है, लेकिन हम इस इमाम के मानने वाले हैं, हम इस पर अमल करके बताएंगे। यह दूसरा बिगाड़ मुसलमानों में आ गया और जब हमने नबी की बात को पसे पुष्ट डाल दिया, तौहीद का मसला हो, रिसालत का मसला हो, नमाज का मसला हो, अकीक़े का मसला हो, कुर्बानी का मसला हो, नमाजों का मसला हो, या ईदेन की नमाज के तकबीरात का मसला हो, हर जगह हमने बिगाड़ पैदा कर दिया। और जब तक लोग कामयाब थे, जब तक के वो नबी को नबी मानकर आपकी बात को हुर्फ आखिर मान करके उस पर अमल कर लिया करते, तो अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू आसमान से नुजूल कर देता, आसमान से रहमतों का नुजूल कर देता। जरा गौर करने की बात है, आज इतने बरस के बाद मुसलमान कहता है कि नहीं भाई, हमारे इमाम के जरिए से हम जाएंगे, हमारे इमाम के जरिए से हम मांगेंगे, हम इस इमाम की तखलीद करने वाले हैं। जरा गौर करने की बात है कि जब नबी अभी जिंदा थे, अल्हम्दुलिल्लाह नबी बकैद हयात है, अल्लाह अकबर, तीन लोग आए, मायशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से कुछ सवालात किए, किसी ने सवाल किया रोजों के ताल्लुक से,
किसी ने इबादत के ताल्लुक से, किसी ने नमाज के ताल्लुक से, हर शख्स सवाल कर लिया। उम्मत की माँ ने कहा कि मेरे नबी की नमाज तो ऐसी है, मेरे नबी का जो है ना तरीका तो ऐसा है। इन तीनों ने कहा कि अब मैं जिंदगी भर शादी नहीं करूंगा और सिर्फ इबादत में लगा दूंगा, अब मैं कुछ भी नहीं करूंगा, मैं नमाज ही पढ़ता रहूंगा। जैसे ही ये सवालात मेरे आका के पास आए, अल्लाह अकबर, गौर करो मुसलमानों, कितनी बड़ी इस्लाह का जरिया है ईमान और इस्लाम। इसको हम छोड़ करके दुनिया में तलाश कर रहे हैं जो मिलना नामुमकिन सी बात है। अल्लाह के नबी के पास बात आई तो कहा, मैंने सुना है कि कोई कहता है कि अब शादी नहीं करूंगा, सिर्फ इबादत ही करता रहूंगा, कोई कहता है कि अब खाना नहीं खाऊंगा, अब रोजे ही रखता रहूंगा। आका ने कहा, देखो मैं नबी हूं, मैं रोजे भी रखता हूं, छोड़ता भी हूं, मैं अपने बीवियों के पास जाता हूं भी और नहीं भी जाता हूं, मैं इबादतें करता भी हूं और कुछ वक्त के लिए आराम भी करता हूं। जो मेरे तरीके से हटकर दूसरा तरीका इख्तियार करेगा वो हम में से नहीं है। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, इस कायनात की अजीम शख्सियत ने, शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा था, बाज़द खुदा बुजुर्ग तो ही, बस किस्सा मुख्तसर, अल्लाह के बाद अगर किसी का दर्जा है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा है। आपकी बात हमारे लिए उन्माने हयात है, अगर आपकी बात छूट जाएगी तो जहन्नुम हमारा मुकद्दर है। अब सोचने वाली बात यह है कि हम कर क्या रहे हैं आखिर, हमारा जहन किधर जा रहा है आखिर, हम कर क्या रहे हैं आखिर। आज बिगाड़ इस कदर आ गया है कि तमाम की तमाम रात बैठकर कुरान और हदीस का पैगाम मुसलमानों को सुना दिया जाए, अब मुसलमान पलट कर कहता है कि नहीं जी, हमारे मुफ्ती साहब ने तो ऐसा नहीं कहा है। अस्तग़फिरुल्लाह, ये उम्मत के अंदर बहुत बड़ा बिगाड़ आ गया है। आओ जरा और बिगाड़ की तरफ देखते हैं और सुधार का जरिया इंशाल्लाह आखिरी में हम आपको बताएंगे। फिर उसके बाद बिगाड़ पैदा हुआ हमारे अंदर, अखलाकी बिगाड़ पैदा हुआ। अखलाकी बिगाड़ में क्या क्या आता है, इंसान की गुफ्तगू आती है सबसे पहले। सबसे पहले इंसान की गुफ्तगू आती है कि इंसान कैसी गुफ्तगू कर रहा है। आज तो मामला यह है कि बाप अपने बेटे के साथ गाली के सिवा बात नहीं करता, बाप अपने बेटे के साथ अरे तुरे के अलावा बात नहीं करता, दोस्त दोस्त को गाली देकर बात करता है, दोस्त दोस्त को इज्जत देकर बात नहीं करता, रिश्तेदार रिश्तेदार को इज्जत देना नहीं चाहता, पड़ोस पड़ोस को इज्जत देना नहीं चाहता। जबकि मेरे और आपके आका के बारे में अब क्या आया, वह इन्नका लअला खुल्किन अज़ीम, के ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके अखलाक, आपने आपको अखलाक के बुलंद ओहदे पर फायज फरमाया है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, हमारे आका बताइए तो सही, कल क़यामत के दिन आपके इर्द गिर्द और करीब कौन लोग रहेंगे। मेरे आका ने नहीं कहा कि सदका करने वाले, मेरे आका ने नहीं कहा कि नमाजों के पढ़ने वाले, मेरे आका ने नहीं कहा 20-20 उमरे करने वाले, मेरे आका ने नहीं कहा 5-5 हज करने वाले, मेरे आका ने नहीं कहा सुबह शाम खैरात करने वाले। मेरे आका ने कहा, अरे मेरे यारे गार, बेहतरीन सवाल है तेरा, सुन, इसका जवाब यह है कि क़यामत के दिन सबसे ज्यादा करीब मेरे वो रहेंगे जिनके अखलाक सबसे बेहतरीन रहेंगे। आज क्या मैं मिला है, एक दोस्त से मिलता है, इन आंखों ने भी देखा है, आपने भी देखा होगा, आपने भी सुना होगा, इतना बड़ा बिगाड़ उम्मत में आ गया कि ये इस दोस्त से मिल रहा है तो कह रहा है कि तेरी तो अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, अरे किधर है रे भाई, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, ये अखलाकी बिगाड़ है। याद रखो ए मेरे साथियों, ए मेरे भाइयों, मेरे बच्चों, ए मेरे दोस्तों, ए मेरे बुजुर्गों, ए मेरे बापों,
इन बातों पर जरा सोचो कि उम्मत के अंदर हमने कितना बड़ा बिगाड़ पैदा कर दिया। अखलाकी बिगाड़ जब इस उम्मत के अंदर आ गया तो तमाम तर बुराइयों को फैलांग कर इंसान अपना नाम बुराइयों में शामिल कर लिया, अपने आप को बुरा करार दे लिया, अच्छा बनने की कोशिश का जो है जरिया इसके पास से छीन लिया गया। आज वक्त है मेरे और आपके पास इन बिगाड़ को मैं और आप खत्म करना है। दूसरा तीसरा चौथा बिगाड़ ये पैदा हुआ इस उम्मत के अंदर, शादी ब्याह को लेकर के जो है बिगाड़ पैदा हुआ, जबकि मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो ऐ लोगों, निकाह का करना मेरी सुन्नत है, मैं पसंद करता हूं इसे। निकाह मेरी सुन्नत है, मैं पसंद करता हूं इसे। और जरा गौर करो तो सही कि मेरे आका का निकाह जिसको वो पसंद करते थे कैसे हुआ है? जहेज लेने देने पर हुआ है, जोड़े की रकम पर हुआ है, या लड़की वालों से खाना खा करके हुआ है, या बड़ा शादी खाना लेकर के हुआ है, या बहुत सारे बाजे बजा करके हुआ है, या पटाखे फोड़ करके हुआ है, या रंगीनियां लगा करके हुआ है, या सांचक और मेहंदी करके हुआ है, या जुमागियां करके हुआ है। हमने बिगाड़ को बिगाड़ समझा ही नहीं, और मेरे आका की पसंद को मैंने और आपने अपने दादा दादी और नाना नानी और माँ और बाप, मामू खालू फुप्पा चिच्चा के नफसानी ख्वाहिशातों के तले दबा करके रख दिया। और आज देख लीजिए जो निकाह हो रहा है, 6 महीने टिक गया, अजीम बात है। एक औलाद होती है, लड़की मैं जो है ना न्यूज चैनल पर आकर कहती है कि अब मैं इस आदमी को पसंद नहीं करती, मुझे एक बच्चा भी है, मैं कैसे भी जिंदगी गुजार लूंगी, मैं इसे छोड़ना चाहती हूं, इसे खुला लेना चाहती हूं, या तो इसे तलाक दे दे। क्यों? इसलिए कि तुमने रुखे पर लिखा था ना अन्निकाह मिन सुन्नती, नबी का नाम लिखा था, नबी की ख्वाहिश लिखी थी, नबी की फरमाइश लिखी थी, नबी की सोच लिखी थी, तुमने सब कुछ लिखा था रुखे पर, लेकिन एक अमल भी नबी के अमल के मुताबिक नहीं किया। एक काम भी शादी में, निकाह की महफिल में एक काम भी तुमने नबी की पसंद के मुताबिक नहीं किया। अब धोखा दिया, शैतान ने तुम्हें धोखे में डाल दिया, तुमको नाचने वालियां और गाने वालियां अच्छी लगी, तुमको वीडियोग्राफर अच्छा लगा, तुमको नाचने गाने वालियों की मजलिस से अच्छी लगी, तुमको 8 लाख 10 लाख का शादी खाना अच्छा लगा, उसी मोहल्ले की गरीब बच्ची, उसी मोहल्ले की गरीब बेटी तुम्हारी इस आलिशान शादी को देखकर, तुम्हारे इन बाजों की आवाज को सुनकर उसके माँ बाप के दिल पर क्या गुजरी होगी, उस बच्ची के दिल पर क्या गुजरी होगी। तुमने 10 लाख का शादी खाना लेकर के जुर्म कर दिया, अखलाकी बदतमीजी तुमने की, उम्मत के अंदर ये खतरनाक बिगाड़ पैदा हो गया। याद रखो जिजाने मोहतरम, मेरे जिम्मेदारों, मेरे नौजवानों, मेरे बुजुर्गों, तुमको अगर शादी करनी है करो अल्हम्दुलिल्लाह, ऐलान कर दो, अपने माँ बाप के खिलाफ जाना पड़े तो ऐलान करके कहो माँ मैं शादी सुन्नत के मुताबिक करना चाह रहा हूं, मैं जोड़े की रकम लेकर के शादी नहीं करूंगा, मैं शादी करूंगा अगर तो नबी के सुन्नत के मुताबिक मैं करूंगा, नबी के हुक्म के मुताबिक करूंगा, घर के सामने एक डेरा डाल लूंगा, उसी में अपनी होने वाली बीवी को बुला लूंगा, उसी में 4 दोस्तों को, खानदान वालों को जो आना चाहते हैं जमा करूंगा, उसी डेरे के अंदर 1 बत्ती लगाकर निकाह करूंगा। मेरे नबी का तरीकेकार यही था। अगर यह आ जाए उम्मत के अंदर और यह बिगाड़ अगर खत्म हो जाए तो फिर याद रखना, बड़े बुजुर्ग मंजूर नोमानी साहब ने, बड़े अदब एहतराम से उनका नाम लूं मैं, कि उन्होंने बेहतरीन एक नुक्ता बताया और कहा, शर्म की बात है मेरे और आपके लिए, इसी जोड़े और घोड़े की लानत ने हमें गैरों की साजिशों का शिकार बना दिया। आज 8 लाख या 8.5 लाख मुस्लिम लड़कियां गैर मुस्लिमों की जिंदगी संवार रही हैं। यह बिगाड़ पैदा हुआ इस उम्मत में पैदा हुआ, कब खत्म होगा यह बिगाड़, कैसे खत्म होगा यह बिगाड़? अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन वअतूबु इलैह। जबकि होना यह चाहिए था
के सुनसान सी शादी होती, इत्मीनान की शादी होती, ऐसा महसूस होता जैसे अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु ने किया था। कभी मेरे जिम्मेदारों याद रखो, औलाद की ख्वाहिशात पर मत चलो, ना तुम अपनी जबानी जो है ना ख्वाहिशात पर चलो, बल्कि ख्वाहिश वो पैदा करो अपने दिल के अंदर जो अल्लाह और उसके रसूल के कानून के ऐन मुताबिक हो। आज होना तो यही चाहिए था, आज बिगाड़ पैदा हो गया मुसलमानों के अंदर। जो और बिगाड़ ये पैदा हुआ कि सहाबाए किराम के दौर में, नबी के दौर में मदीने की सरजमीन है, मस्जिद कुबा भी मौजूद है, मस्जिद नबवी भी मौजूद है, लेकिन ताज्जुब करेंगे आप, फजर की नमाज में भी मुनाफिकीन भी साथ रहते थे, ईशा की नमाज में मुनाफिकीन भी साथ रहते थे। जबकि मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि फजर और ईशा की नमाज मुनाफिकीन पर बड़ी भारी है। और आज की दिन की बात, जो फजर में नहीं उठा उसका शुमार अब्दुल्लाह इब्ने उबई के साथ जरूर होगा, खुल के कहना जरूरी हो गया। जो आदमी ईशा की नमाज सोए पड़े बगैर तिजारत और कारोबार में रहकर थक के आकर मरे हुए कुत्ते की तरह बिस्तर पर सो जाता है, वो मुनाफिकीन की सफों में उठाया जाएगा। उम्मत के अंदर बिगाड़ यह भी पैदा हो गया कि मस्जिदों को भरना छोड़ दिया मुसलमानों ने, जुमे को मस्जिद भरकर, जुमे को तादाद बताकर, तुम समझते हो कि दुश्मन के दिल में डर बिठा दोगे? मुमकिनात में से नहीं है, याद रखो मेरी बात, या कुछ भी नहीं है। अभी जो हालात चल रहे हैं इस मुल्क के अंदर, या कुछ नहीं है, आइंदा के हालात इंतहाई दर्दनाक है। कल हमारी हयात रहे या ना रहे, कल हम जिंदा रहे या ना रहे, ये मिंबर बोलेगा इंशाल्लाह। इस मिंबर पर खड़े होने वाला हर शख्स बोलेगा कि हालात बड़े दर्दनाक हैं, अब तो सुधर जाओ कम से कम। बिगाड़ पैदा हो गया, कब्रस्तान आबाद हो गए, कब्रस्तानों में खुशबू लगा दी गई, कब्रस्तानों में बाजार कायम कर दिया गया, कब्रस्तानों में दुकानदारी हो रही है। क्या कब्रस्तान दुकानदारी की जगह है? क्या कब्रस्तान खुशबू और औरतों के रेल फेल की जगह है? नहीं अजीजाने मोहतरम, हमने कब्रस्तानों को तो आबाद कर दिया और मस्जिद को हमने वीरान कर दिया। आज देख लीजिए आप कि बहुत सारी ऐसी मस्जिद है जिसमें एक दो आदमी रहते हैं नमाज के लिए, बाज़ वक्त तो मौज़न साहब और इमाम साहब अकेले नमाज पढ़ते हैं, तीसरा चौथा आदमी उनके साथ कोई नहीं होता। तो जरा भला बताइए, ये कौम के अंदर बिगाड़ नहीं तो और क्या हो सकता है? अजीजाने मोहतरम, आओ जरा और बिगाड़ की तरफ देखते हैं। मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरा उम्मती जानी हो सकता है, शराबी हो सकता है, लेकिन झूठा नहीं हो सकता। लेकिन आज का माशरा बताता है कि मुसलमान जितनी ज्यादा शिद्दत से झूठ बोल रहा है, मुसलमान जितनी शिद्दत से झूठ कह रहा है, आओ जरा मेरे आका ने इस झूठ के ताल्लुक से क्या कहा है। दो बातें मेरे आका ने इस झूठ के ताल्लुक से बताई। पहली बात यह बता दी गई कि जब कोई इंसान मुसलमान तो बहुत दूर की बात है, जब कोई इंसान झूठ बोलता है उसकी झूठ की बदबू इतनी खतरनाक होती है कि शैतान भी उससे दो मील दूर भाग जाता है। अल्लाहु अकबर। और आज क्या मामला है? मेहदीपट्टनम पे हूं तो नामपल्ली में हूं, नामपल्ली में हूं तो सिकंदराबाद में हूं, घर में बैठा हुआ है इंसान, कर्जदार कर्जा मांगने आ गया, बच्चे को भिजा के कह रहे हैं जाओ बोलो अब्बू घर में नहीं है। बिगाड़ इंसान के पास, हम अंदाजा नहीं कर रहे इसका नुकसान क्या है। आओ जरा इसका नुकसान भी देखते हैं। हमने बहुत कई जुमों पहले भी हमने झूठ के नुकसानात पर खुतबा दिया था, लेकिन याद रहे तब ना, जरा वो मशीन जो निकली है फोन, उससे दूरी इख्तियार करो, वरना आइंदा के चंद साल में बहुत सारे लोग ऐसे रहेंगे, या तो कोमा में जाएंगे, या हॉस्पिटल में रहेंगे, या जो है ना घोड़ पर कचरा चुनते नजर आएंगे। एक चेतावनी दे रहा हूं मैं आपको, एक तजिया है पूरी दुनिया का ये कि उम्मत को नहीं बल्कि इंसानियत को गुलाम बनाने की मशीन बनाई गई है, जिसका शिकार मुसलमान बच्चे और बच्चियां ज्यादा हो रहे हैं। बचने की जरूरत है। मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा
कि जब इंसान झूठ बोलता है और बोलने की जब आदत पड़ जाती है, झूठ बोलते बोलते जिंदगी गुजार लेता है और जब मर जाता है और जब कयामत के दिन उठाया जाता है, जब उसे ले जाया जाता है, उसके गुनाहों को याद दिलाया जाता है, जहन्नुम रसीद कर दिया जाता है, जहन्नुम में डाल दिया जाता है, जहन्नुम में झूठ पर जो है पकड़ करने वाले फरिश्ते मौजूद होते हैं, उसके पास दो फरिश्ते आते हैं। बहुत गौर से सुनना मेरे अजीजान मोहतरम, और फिर ये इन बिगाड़ों को खत्म करने की जिम्मेदारी भी कबूल करना। सुन करके जाने से कोई फायदा नहीं है अजीजान मोहतरम। अब होगा ये कि फरिश्ते आते हैं, उसे पकड़ लेते हैं, जकड़ लेते हैं। मेरे आका कहते हैं कि दुनिया में झूठ बोल बोलकर बड़े फितने और फसादे बपा करता था, झूठ बोल बोलकर अपने आप को बचाने की कोशिश करता था, झूठ बोल बोलकर लोगों में रखने डाला करता था, झूठ बोल बोलकर ताफुन फैला दिया करता था, इंसानियत के खिलाफ में जो है जंगें करवा दिया करता था। अब आया है मजा, अब आया है हमारे दरमियान में, अब कुछ करने का तेरे पास इख्तियार नहीं, कोई ताकत तेरे पास नहीं है। उसे पकड़ लिया जाएगा, उसे जकड़ लिया जाएगा और एक फरिश्ता उसके करीब आएगा, उसका मुंह खोलेगा, उसकी ये जबान जो दुनिया में झूठ बोलती थी उस जबान को पकड़कर खींचा जाएगा और दूसरा फरिश्ता आग की खैंची लेकर उसकी जबान को काटेगा, जिससे अल्लाह के रसूल कहते हैं बड़ी तकलीफ होगी, चिल्लाएगा चीखेगा, कोई दाद रसी करने वाला नहीं, फिर उसकी जबान को बराबर कर दिया जाएगा, अब हमेशा का अमल बना दिया जाएगा। जो दुनिया में झूठ बोलता था उसकी जबान को ऐसे ही आग की खैंची से कतरा जाता रहेगा। कोई वास्ता नहीं, कोई वसीला नहीं, कोई जरिया नहीं, कोई दोस्त नहीं, कोई इन्फ्लुएंस नहीं, कोई ताकत नहीं, किसी का कुछ नहीं चलने वाला, वो जहन्नुम के फरिश्ते, बस बच जाओ इससे इंशाअल्लाह। गर्ज कहने का मकसद यह है कि उम्मत के अंदर जो बिगाड़ आ रहा है, इन बिगाड़ को कैसे खत्म किया जाए। एक बिगाड़ बहुत खतरनाक जो उम्मत को घेर चुका है, और मिल्लत के नाम और उम्मत के नाम अजीब अजीब पैगाम देकर, अजीब अजीब उसूल और सवाबित बताकर इस उम्मत को आग के कठेरे में डाल दिया जा रहा है, आग के हवाले कर दिया जा रहा है, अल्लाह उसके रसूल का दुश्मन बना दिया जा रहा है। आओ जरा क्या है देखते हैं, वो सिफत क्या है जरा देखते हैं कि मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहदीस मुबारका के अंदर और अल्लाह वहदहु ला शरीका लहू ने कलामुल्लाह कुरान मजीद के अंदर इस नुक्ते को रखकर हमारी रहनुमाई फरमाई। अल्लाह ने डराया, अल्लाह ने समझाया, लेकिन यह उम्मत है कि ना डरती है ना समझती है। आओ जरा अल्लाह ने क्या कहा जरा देखते हैं, सूरतुल बकरा की आयत नंबर 289 के अंदर अल्लाह दहुला शरीका लहू ने कहा कि ए लोगों, सूद का लेना और देना बंद कर दो, जो तुम्हारा जाती पैसा है वो ले लो, और सूद जो आने वाला है, सूद जो ले रहे हो उसे खत्म कर दो। अगर तुम सूद का लेना देना अगर खत्म नहीं करते तो मेरे मियां तैयार हो जाओ अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने के लिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह वहदहुला शरीका लहू ने इतना खतरनाक नुकता बयान कर दिया और इस उम्मत के अंदर बिगाड़ पैदा हो गया। ए छिल्ला करना है, बालियां रहन रखा करके लाओ, सालगिरह करना है, हर हार रहन रखा करके आओ, शादी में जाना है 2000 रुपए सूद से ले लो, कपड़े खरीदना है, ईद मनाना है, बकरा काटना है, अकीका करना है, शादी ब्याह के अंदर लेना है, ये तमाम चीजों के अंदर आज सूद पर पैसे लिए और दिए जा रहे हैं। और हम बड़ी शान से कहते हैं कि हाय चलो बच्चे की तकरीब थी, पहला सालगिरह थी, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, कितना बड़ा जुमला है जो कहते हैं कि पहली सालगिरह थी। ऐसा महसूस हो रहा है कि बच्चा अब 1 साल के बाद मर जाने वाला है, नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक याज़ुबिल्लाह। इसी तरीके से हमने बिगाड़ को पैदा कर दिया, और कई मुस्लिम बैंक हैं जो लिखते हैं कि हम 12% देंगे, हम 15% देंगे, हम तुमको बड़ा जोना सूद देने वाले हैं, हम तुमको बड़ी सहूलत देने वाले हैं। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बिन वअतूब इलैह। लानत है ऐसे मुसलमानों पर जो सूद को फरोख देते हैं, लानत है ऐसे मुसलमानों पर जो सूद की कारोबार चलाते हैं, लानत है ऐसे मुसलमानों पर जो लोगों को सूदी लेन देन के रूप पर उभारते हैं, और वो लोग भी लानती हैं जो मामूली मामूली बातों के लिए अपने आप को जो है ना सूदी कारोबार के हवाले कर रहे हैं। जबकि मेरे
और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी कर्बनाक और खतरनाक बात कही। जरा लेके जाओ अजीजान मोहतरम, और इन उम्मत के इस बिगाड़ को सुधारना कैसे है हम आखिरी में बात करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मुख्तसर बात यह है अजीजान मोहतरम के सूद का लेना और देना बड़ा संगीन गुनाह है। मेरे और आपके आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूद के बारे में कहा कि लोगों इस सूद के 70 गुना है, 70 गुना है, और सबसे छोटा गुना इस सूद का लेना और देने का यह है कि एक आदमी अपनी सगी मां के साथ जिना करे। छोटा गुना कहा इसे, अपनी सगी मां के साथ गुना जिना करे। जरा गौर करो तो सही कि आज क्या मामला है मेरा और आपका। आज एक इंसान तिजारत और कारोबार में नुकसान होता है तो चलो भाई एक 10 लाख रुपए ले लो, महीने को इतने इतने बनते जाएंगे। अस्तग़फिरुल्लाह। किसी को 10,000 की जरूरत है, 12,000 रुपए बन रहा है, इंसान कह रहा है कि मेरी जरूरत तो पूरी हो गई। ये जरूरत तेरी पूरी नहीं हुई, तेरी जरूरत तो जो है जहन्नुम में दोजख में ला करके पूरी करेगा अल्लाह रब्बुल इज्जत। और याद रखना तिजारत के लिए सूद लेना हराम है, इसलिए कि आप एक तिजारत के लिए सूद अकेले लेते हैं लेकिन उसकी कमाई आप सारे जो है ना खानदान को आप खिलाते हैं। आपके एक के तरफ से वो सारे का सारा खानदान जहन्नुमी बन रहा है, आपके एक के तरफ से वो सारा खानदान जो है जहन्नुम में जा रहा है। आज बचने की जरूरत है, फाका बर्दाश्त कर लेना, भूख बर्दाश्त कर लेना, गरीबी के कपड़े बर्दाश्त कर लेना, बैंक बैलेंस नहीं है कोई बात नहीं है, कोई चीज तुम्हारे पास नहीं है, गाड़ी पुरानी है कोई मसला नहीं है, लेकिन याद रखो मेरे अजीजाने मोहतरम, मेरे अजीज प्यारी प्यारी माओ बहनों, तुम भी जरा सुनना इन बातों को और अपने शोहरों को, अपने बापों को, अपने भाइयों को, अपने बेटों को उभारो, हलाल कमाई की तरफ उभारो। भले ही वह कम आती हो, कम खजाना खर्चे में घर चलता हो, बाजू वाले को शान को देख करके अपनी जिंदगी मत गुजारो। और आज ही से मेरे अजीजाने मोहतरम, कोई अगर इस सूद की लानत के अंदर दफन है या कोई सूद की लानत के अंदर फंस गया है तो जिम्मेदारी है उसकी कि वो आज ही ये बात को छोड़ दे, तौबा कर ले, अल्लाह की बारगाह में सर ब सजूद होकर आंखों से आंसू को ढलका कर अपने रब से माफी का परवाना तलब कर ले। वरना याद रखना कि सूद लेते और देते हुए अपनी जिंदगी गुजार कर अगर तुम मरोगे तो फिर याद रखना कि अल्लाह वाहदहु ला शरीका लहू बख्शने वाला नहीं है, नहीं बख्शेगा अल्लाह ताला किसी सूरत में। अल्लाह ने तो 1450 बरस पहले हमारे नाम पैगाम दे दिया, कहा कि सूद का लेना देना बंद कर दो नहीं तो फिर तैयार हो जाओ अल्लाह और उसके रसूल से जंग करने के लिए। और आज मेरे और आपके मुल्क के हालात यही बताते हैं कि जब तक के लोग अल्लाह और उसके रसूल की मर्जी के मुताबिक इस मुल्क में जिंदगी गुजारते थे, अल्लाह उन्हें सुरखुरू रखा था, कामयाब रखा था, मालदार रखा था, सेहतमंद रखा था, लेकिन जब से हमने इस मुल्क के अंदर सूदी दरवाजे का लेन देन का खोल दिया और इसके शैदाई बन गए, इसके चाहने वाले बन गए, इसके लेने और देने वाले बन गए, तो अब हमारे ऊपर अल्लाह ऐसी ऐसी मुसीबतों को ला रहा है जो वेकार, जो बुलंदी, जो शोहरत, जो इज्जत, जो ताकत इस मुल्क में तुम्हारी थी आज वह ठोकरों में ला दी गई है। बादशाहत दी थी ना तुम्हें अल्लाह ने इस मुल्क में, बादशाह बनाया था तुम्हें अल्लाह ने इस मुल्क का, तुम लोगों की तकदीरें सवारा करते थे, तुम लोगों की तकदीरों को बनाया करते थे, तुम गरीबों और मिस्किनों की मदद किया करते थे, लेकिन अल्लाह के उसके रसूल के खिलाफ जब मोर्चा खोल दिया और जब हमने जंग करना शुरू कर दिया तो आज चौराहे पर खड़े होकर जूते और चप्पल बेच रही है ये कौम। दुख होता है इस कौम को देखने के बाद, कौन सी कौम कहां से कहां ला दी गई, लेकिन शऊर बेदार नहीं हो रहा है कि हमारे अंदर बिगाड़ आ गया है। चलो अब शुरू करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं फिर शुरू से, इंशाल्लाह अल्लाह चंद साल में कामयाबी देगा। यह जुस्तजू है, यह फिक्र है, कुछ नहीं है जिदान मोहतरम, सिर्फ एक अंगूठे में पूरी दुनिया को हमने ला लिया है, जो आया फॉरवर्ड कर दो। तुम्हारे फॉरवर्ड करने, तुम्हारे शेयर करने, तुम्हारे देखने या तुम्हारे नहीं देखने, तुम्हारे कमेंट से कुछ होने वाला नहीं है। जब तक के तुम
हिकमत अमली अख्तियार ना कर लो, अपने रब को राजी करने का जरिया ना बन जाओ, कुरान हदीस पर अमल ना कर लो, कब्रस्तानों के दरवाजों को बंद करके मस्जिद के दरवाजों को 24 घंटे तुम खुला ना छोड़ दो, जब तक के ये अमल तुम नहीं करोगे अल्लाह आसमान से हमारी तकदीर को बदलने वाला नहीं है। याद रखो, बहुत हो गया, बहुत हो गया। हर वाकया, हर खबर दिल को दहला देने वाली है, हर खबर दिल को चुकना चूर कर रही है। हम सोच रहे हैं यह मुल्क हमारा है, था, हमारा है और हमारा रहेगा इंशाअल्लाह। कोई ताकत पैदा नहीं हुई कि इस मुल्क से हमको बेदखल करे इंशाअल्लाहुल अजीज। लेकिन अजीजाने मोहतरम, सिर्फ इन नारों से काम चलने वाला नहीं है, सिर्फ इन बातों से काम चलने वाला नहीं है, सिर्फ इन जो है ना बेकार की गुफ्तगू से कुछ होने वाला नहीं है, जब तक कि ये माथा फजर से ईशा तक रब की बारगाह में ना झुक जाए, जब तक के इस जबान से बेकार की गुफ्तगू, गाली गलौज, गानों के अलावा अल्लाह का जिक्र ना किया जाए और एक दूसरे के लिए अपने दिलों को वसी ना किया जाए, जब तक के हम एक दूसरे की रंजिशों में रहेंगे, एक दूसरे के हसद में रहेंगे, एक दूसरे की दुश्मनी में रहेंगे, ये सीना मोहब्बत से खाली रहेगा तो कैसे अमन कायम होगा, जरा गौर करने की बात है। आखिरी में इन जो है बिगाड़ को कैसे ख़त्म किया जा सकता है, अल्लाह वाहदहु ला शरीका लहू ने कलामुल्लाह कुरान मजीद के ज़रिए से पैगाम दिल नशीन दिया और अल्लाह ने सूरे खमर में आयत नंबर 17, आयत नंबर 22, आयत नंबर 32, आयत नंबर 40 एक ही सूरत में अल्लाह ने चार जगह एक ही आयत बगैर जेर जबर के लिख करके कहा वलकद यस्सरनल कुरान लिज़िक्र फहल मिन मुदक्किर, मेरे और आपके नाम अल्लाह ने पैगाम दिया और कहा कि तहकीक के ए लोगों, हमने इस कुरान को तुम लोगों के समझने के लिए आसान करके नाजिल किया है, बस तुम में से कोई है जो इस कुरान से नसीहत हासिल करे। इस बिगाड़ को खत्म करने का वाहिद जरिया, तमाम बिगाड़ कायनात से खत्म हो सकते हैं, वाहिद जरिया है कि अल्लाह का कलाम पढ़ा जाए, रसूलुल्लाह का तरीका इख्तियार किया जाए, तब जाकर के मैं और आप कामयाबी के जुमरों में आ सकते हैं। जरा आओ आखिरी की बात बताकर खत्म कर दो कि जो लोग नसीहत कबूल नहीं करते, अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू ने खतरनाक बात कही सूरे आला के अंदर, फैन्ना फात जिक्र सयज़क्करु मन यख्शा ويتجنبها الاشقى اصل النار الكبرى। अल्लाह अकबर, खतरनाक आयते, बार बार पढ़ो, इत्मीनान से पढ़ो, सोच समझ कर पढ़ो, दिल की गहराई से पढ़ो और याद रखो कि ये आयतें मेरे और आपके लिए क्या कह रही हैं। अल्लाह कह रहा है क्या लोगों, ऐ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों को नसीहत करते रहें गरचे के नसीहत कोई फायदा दे। दूसरी बात अल्लाह ताला ने कहा जो अल्लाह से डरने वाले हैं वो नसीहत कबूल करेंगे। अल्लाह अकबर, जो अल्लाह से डरने वाले हैं वो नसीहत कबूल करेंगे। तीसरी बात अल्लाह ने कहा जो खतरनाक जहन रखने वाला हो, अल्लाह और उसके रसूल का मुखालिफ जो हो, जिसको नसीहत कबूल करने की तौफीक ना हो, वो नसीहत को कबूल नहीं करेगा। जो नसीहत कबूल नहीं करेगा बड़ी खतरनाक जहन्नुम में उसे डाला जाएगा। अब जिम्मेदारी है मेरी और आपकी कि अल्लाह ने कलामुल्लाह कुरान मजीद के अंदर जिन बातों को रखा है, क्या वो नसीहतें मैं ले रहा हूं, क्या वो नसीहतों को मैं कबूल कर रहा हूं, क्या उन नसीहतों पर मेरी नजर है। अगर नसीहत कबूल नहीं कर रहे हो तो यह नहीं समझना कि अरे चलो भाई चल रहा ना, अरे क्या भाई उन्होंने इतने नमाजा पढ़ रहे हैं यार, उनके अंग पे देखो पुराने कपड़े हैं, हम तो भी देखो भाई कल कुछ भी नहीं था, बहुत कुछ दे दिया। इंसानों का जहन है ये। लेकिन याद रखो, अगर अल्लाह ने तुम्हें माल दिया है और अल्लाह ने तुम्हें बहुत सारे जराए दिए हैं तो अल्लाह का इम्तिहान है, ये इंतखाम भी है। ये अल्लाह ईमान वालों के साथ ही आजमाइश करता है। गर्ज कहने का मकसद ये अज़ीज़ाने मोहतरम, ये जो बिगाड़ उम्मत के अंदर आ गया है, जिनको हमने मुख्तसर मुख्तसर तौर पर जुमे के वक्त के मुताबिक रखा है, इसका एक ही हल फिर एक दफा अर्ज कर दो, कान खोल के सुन लीजिए, वो है इन बुराइयों का ताकुब
और इन बिगाड़ का हल एक ही है कि हम रोज कुरान को तर्जुमे से पढ़ते जाएं। कुछ नहीं है, बहुत आसान नुस्खा भी मैं आपको दे दूं आज की तारीख में। फजर की नमाज में 5 आयतें पढ़िए और उसका तर्जुमा पढ़ लीजिए, बस खत्म। जोहर की नमाज में 5 आयतें पढ़िए, उसका तर्जुमा पढ़िए। इस तरीके से आपकी 5×5=25 आयतें रोज हो जाएंगी इंशाअल्लाह, और एक महीने में 750 आयतें आपको याद भी हो जाएंगी, आपको मालूम भी हो जाएगा कि कुरान में अल्लाह ने लिखा क्या है, नसीहत भी आपको हासिल हो जाएगी इंशाअल्लाह। ये तरीका इख्तियार कर लिए, फिर देखिए आपके अल्लाह वाहदहु ला शरीक लहु कैसे हमारी जिंदगियों में कामयाबियां लाता है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह वाहदहु ला शरीक लहु जो कुछ भी कहा गया है कहने वाले को, सुनने वालों को सही तौर पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए। या अल्लाह जो उम्मत में बिगाड़ आ गया है मेरे पाक परवरदिगार, अपने रहमत अपने फजल अपने करम से उसे खत्म फरमा दीजिए मेरे गफूर रहीम। या अल्लाह हर घर से कुरान की आवाज को बुलंद कर दे मेरे पाक परवरदिगार, हमारी माँ बहनों को कुरान पढ़ने की तौफीक दे मेरे गफूर रहीम, हमारे बच्चों को कुरान का हाफिज बना दे मेरे अल्लाह, हमारे बुजुर्गों को कुरान से नसीहत हासिल करने वाला बना दे अल्लाह। या अल्लाह जो कुछ भी बिगाड़ इस उम्मत में आया है मेरे अल्लाह, अपने रहम अपने फजल अपने करम से उसे खत्म फरमा दे मेरे गफूर रहीम। या अल्लाह यह मुल्क अमन का गहवारा था है और रहेगा इंशाअल्लाह, लेकिन चंद शरपसंद इस मुल्क के अमन को गारत करना चाहते हैं मेरे अल्लाह, लेकिन है मेरे पाक परवरदिगार हम तेरी रहमत से मायूस नहीं है अल्लाह, हम तेरी रहमत का दामन थाम लेंगे अल्लाह, हम तेरी रहमत का वास्ता वसीला देकर के मांग रहे हैं अल्लाह। या अल्लाह जो कुछ भी साजिशें इस्लाम के खिलाफ इस मुल्क में हो रही है, हर साजिश करने वाले के खिलाफ इस साजिश को पलट दे मेरे गफूर रहीम। या अल्लाह जहां कहीं मस्जिद को तोड़ने की बात आई है, या अल्लाह अब्दुल मुत्तलिब ने भी कहा था कि जो है तेरा घर है तो हिफाजत करने वाला है। या अल्लाह हिंदुस्तान की सरजमीन पर जितने घर हैं तेरे मेरे गफूर रहीम, हम भी तुझसे वही गुहार लगाते हैं, ये घर तेरे हैं मेरे पाक परवरदिगार, हमारे अंदर ये ताकत नहीं है, हमें हमारे अंदर ये हौसला नहीं है कि हम जाकर के उन्हें बचा सकें। या अल्लाह हम तेरे हवाले तेरे घरों को करते हैं, तेरी ताकत नुमाया है मेरे पाक परवरदिगार। या अल्लाह तो अपनी ताकत के जरिए से, तो अपने पावर के जरिए से अल्लाह इन जालिमों को जहना पलटा दे मेरे गफूर रहीम। अपने घरों की हिफाजत फरमाए अल्लाह, हमारे घरों की हिफाजत फरमाए अल्लाह, अपने ईदगाहों की हिफाजत फरमाए अल्लाह, मुसलमान बेटियों की हिफाजत फरमाए अल्लाह, मुसलमान नौजवानों की हिफाजत फरमाए अल्लाह, हमारे उलमाओं की हिफाजत फरमाए अल्लाह, अल्लाह के घरों की हिफाजत फरमाए अल्लाह, हमारे मौजनीन की हिफाजत फरमाए अल्लाह, हमारे हुफाज की हिफाजत फरमाए अल्लाह, हमारे दाइयों की हिफाजत फरमाए अल्लाह। या अल्लाह बिगाड़ हमारे अंदर है, हमें जो है इकरार करते हैं, लेकिन तेरी रहमत भी तो कोई चीज़ है ना मेरे अल्लाह, तेरी रहमत के जरिए से इन बिगाड़ को ख़त्म करने का जरिया बना दे मेरे पाक परवरदिगार। या अल्लाह हमारे माँ बाप की खिदमत करते करते जन्नत में जाने वाला बना दे मेरे अल्लाह। या अल्लाह इस जबान को झूठ बोलने से बचाए अल्लाह, हसद करने जो बोलने से बचाए अल्लाह, गिबत करने से बचाए अल्लाह। या अल्लाह तुझको तेरे तमाम नामों और सिफात का वास्ता है, हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमारी दुआओं को कबूल फरमा, हमारी दुआओं को कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين।